हेलो दोस्तों, जिस भी भाई को अगर रेलवे के लिए बायोलॉजी पढ़नी है तो आप बायोलॉजी काजल मैम की पढ़ सकते हैं, जिन्होंने यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रखा है। बायोलॉजी काफ़ी बेसिक से और हाई लेवल तक मैम ने पढ़ा रखा है। बायोलॉजी की कम से कम 89 वीडियो है वहाँ पे, तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं और काफ़ी अच्छे से मैम नोट्स बनवा देंगे आपके। तो अगर आपको बायोलॉजी पढ़ना है तो आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं बायोलॉजी बाई काजल मैम प्लेलिस्ट। वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अगर आपको रेलवे के लिए ऐसी इन्फॉर्मेशन चाहिए, अगर क्लासों के लिए ऐसी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। थैंक यू।